पिछले साल भारत की एक मिसाइल ब्रह्मोस मिसाइल जो है मिसफायर कर गई थी और सीधा उसने पाकिस्तान में जाकर के स्ट्राइक किया था। किसी की जान माल का नुकसान नहीं हुआ था। लेकिन क्या आपको पता उस ब्रह्मोस मिसाइल की कीमत कितनी थी? नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, उसकी कीमत थी 24 करोड़ रुपए। और सेंटर ने ये बात भी बोली है कि ये जो इंसिडेंट हुआ था इसकी वजह से हमारी जो नेबरिंग कंट्री है उसके साथ हमारे टाइज खराब हो सकते थे और एक वॉर लाइक सिचुएशन बन गई थी, मतलब दोनों देशों में युद्ध भी हो सकता था। और सेंटर ने सख्त डिसीजन लिए थे और 3 ऑफिसर के खिलाफ एक्शन भी लिया था। थैंक यू।